राम राम भाई सारे भाइयों को। तो फाइनली भाई एक जोड़ी टायर तो आ गए भाई 700 नंबर। भाई एक भाई के ऑर्डर करे जब अपने ऑर्डर करने गए उसके साथ ही हॉलैंड के, तो भाई टायर ने लेके भी आगे ट्रांसपोर्ट पे थे। टायर वाले की इंस्टॉल करने हैं भाई और फिर लोग चेकआउट कराते हैं कैसी लुक लगेगी भाई। पहले उसमें 16 नंबर टायर डल रहे हैं और अब डलेंगे भाई सीधे 710 नंबर। तो मिलाते हैं भाई ऑफिस पे आगे भाई और डलवाते हैं टायर ने। और भाई अपने जो भाई को 1 को 5039 है उसमें टर्बो फिट करवाइए रात में, उसको बेंड बेंड अगर टाइम मिल गया तो आज करवा देंगे, नहीं तो फिर किसी दिन करवा देंगे। बाकी बने रहना भाई वीडियो में लास्ट तक। लो जी चलते हैं अपनी काली एक्टिवा लेकर। ओहो सिम्बा से मिला दो भाई, अब तो काफ़ी दिन है होंगे शायद। शिम्बा ठीक है भाई ना का भाई छाछ पिया अभी इसने आर का सारो ऐसा। बाय सिम्बा बाय। लो भाई टायर आ गए भाई 710 नंबर और भाई हॉलैंड में डालेंगे इसमें। अब रोहित ये तो यार छोटे रहेंगे मेरे हिसाब से, अगले दो के हिसाब से, इनके हिसाब से तो घने नीचे चले जाओगे। चल देखेंगे गिर का, चल देखेंगे जैसे कर ही जाओगे कहाँ। और सुना दे बढ़िया। और भाई और जी सरपंच साहब ठीक हो, मजे आ रहे हैं। और जी बढ़िया जी ठीक हो। तो पूरा कलेश करवा दियो आज सुबह। रास्ता बने भैया कलेश संते ही। हाँ ये ऐसा रास्ता न बने, कलेश संते रास्ता बनेगी। बे लड़ाई मन न लगे तेरो। बढ़िया है। कौन करवा में डर के। अच्छा जी मेंबर रहे चलो। हाँ मेंबर तो हम जब भी अब भी मेंबर बहुत गाड़ी दी थे ना आज ऐसे मिलेंगे। गाड़ी खोने के रहे कौन होंगे फिर। सही बात है। फिर तू क्या कर, तेरे का मन में आवे मेमोरी लड़ने की। मैं तो डर लियो हाँ डरेंगे तो आगे डरेंगे भाई चलते हैं हम। का यू टूट गो या को बेरिंग टूटे हो परले वाले को। पहले भाई इसकी बेरिंग डलवाते हैं, बेरिंग टूट गई। अगले धरे तो हैं पीछे ट्रॉली में देखे ना देने, पर वे छोटे हैं। बड़ी तगड़ी लोकेशन पे खड़े कर रखे हैं, प्यारे लग रहे हैं भाई। देखिए तीनों ही लग रहे हैं ना सही साइल। है ना भाई, तेरे तो खैर कहने कहाँ है भाई। मेरे गाड़ी का नट ना खुल रहे, बहुत ही ज़्यादा जोर लगा लिया, दोबारा तो टायर लगवाना पड़ रहा है। क्यों कैसी लगाते सीधे गैस वेल्डिंग तो कटवा के लाएंगे भाई। 1-2 नट खुले बस, नीचे के खुल गए 2, बाकी के 2 ये ना खुल रहे और 3 ऊपर लेना खुल रहे। टायर वो रखे कार्ड में दिक्कत ना आनी चाहिए ना ROPS में। तू जिम्मेदार है ठीक है, वीडियो बना ली मैंने तेरे ऊपर, कोई दिक्कत आवेगी तो। हेलो भाई गैस वेल्डिंग तो निकलवा दिए सारे नट, 3 ये और 3 यहाँ पे हैं और 2 नीचे, 7 है इधर साइड और 5-6 है यहाँ साइड। कुछ खुल गए यहाँ से 3-4 नट। बाकी चलते हैं अब टायर में डालते हैं, पर लोग चेकआउट कराते हैं आप सब। ये इनका बढ़िया दिख जाएंगे इनका सर क्या लेना है ऐसे गिर गए यहाँ पे। हाँ यहाँ पे गिर गए आ रहा हूँ। तीन चार आदमी चाहिए तुमसे। आ जा तो तुम ऊपर आ जा। ये भैया पकड़ा कौन है। हेलो ना भैया बता दियो भैया मैं टूट जाएगा जिम्मेदार है। टम्पू इधर को ना गिर भैया, नया टम्पू है। टम्पू यही दिखा दो। टम्पू अगर एक खड़ा तो आगे तक ही आ जा। हट जा आंधा
गिनो ना चाहिए राहुल मैं का कर सका मेरे जब जाते तो का करते तुम बताओ तब भी सका मैं लाओ एक टायर है भाई छोटा सा 4 जने लगे रहे हैं और सुना रहे हैं भाई मैंने कैमरा पकड़ रहा को नहीं मैं उठा लाता यार मिस्त्री कूट दिया हाँ तेरा नखरा सीधो कौन डालो आगो लगा दो लगा दो आंदे चलो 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 शाबाश शाबाश छोटे छोटे टायर भैया छोटे छोटे टायर तो बोट ना रहे हैं लो भाई नट चेंज कर दिए सारे ये लगा दिए नए बिल्कुल क्रॉप टायर लगाते हैं और सिंगल टायर की लुक चेकआउट कराते हैं फिर अभी भाई अब वो लगाएगी जैक तो उठा कोई कितना फर्क अभी 4-5 आ रहा है आ जाओ अरे जैक उठाएगी अभी और उठा लो बोलो उठा दो जितनी जैक उठाएगी तेरी देख लीजिए जैक की आवाज लेकर जा या साइड की तू ना प्रिंस को गया आजा नहीं और एक दो अपने वही लागत में कैच के बैल ये गुरु भी जा बट दे जी नो उठ जाएगी तो और उठा बेटा कैसा लग रहा हो तो भाई एक टायर तो हो गया फिट अभी तो हवा भी ज्यादा है पानी से भी ज्यादा सफेद तो मतलब यो कौन ज्यादा कोई दिक्कत नहीं परेशान अच्छा प्लेट करवानी थी बड़ी अभी दूसरी बनवा लीजिए इतनी बड़ी अच्छा काट दीजिए 90 के हिसाब से काट दोगे सिंपल है तो सीधी पत्ती है थोड़ा करवा लीजिए बस मैंने तो लगा के पत्ती और रख के जब में तो लगा लीजिए ऐसे थोड़ा जब थोड़ा के जाओ सीधी पत्तियों को कैसा लग रहा आगे के छूटे रहेंगे आगे लो वाइस इधर साइड वाले टायर को और कर दे सेट फिर दिखाते हैं आपको फाइनल लुक हॉलैंड की मजा आ रहा है खाली में कम करने में
घुमा के आगे लो भाई दोनों टायर लग गए। टेस्टिंग लेंगे एक बार। और ठीक है आगे ना और केस ना आ रहा है। लो भाई दूसरा टायर भी लग गया और लुक देखो भाई कैसी लग रही है। कैसा लग रहा भाई? नीचे रह जाएंगे बस बंदर है तो नीचे रह जाएंगे, इतना मजा ना आ को। टायर तो हुए सेट, एक बार टेस्टिंग लेते हैं कैसा लग रहा है। ओ भाई एक टायर डल गया फ्रंट वाला, दूसरा और लगने वाला है। फिर आपको अच्छे से लुक चेक कराते हैं और टेस्टिंग लेते हैं ट्रैक्टर की। क्या क्या लिया है खाने के बाबूजी? यहाँ पिज्जा पेटीज समोसे झूठ क्यों बोल रही है। हैप्पी दिवाली का डब्बा कर दे दी मैंने तुम्हें। और कहा थी जो झूठ बोल रहा है। ओहो भूख भी लग रही है सच में। दे सब भैया ने हरी चटनी दीजिए बस। सब हरी चटनी नहीं है ना मोह खाली थोड़ी सी कर दीजिए। चेक करो हॉलैंड। कमेंट करके बताना भाई कैसा लग रहा ट्रैक्टर।
भाई को ट्रैक्टर कंप्लीट कर दियो। आप सबने लोग देख लियो कि प्यारी लग रही है। बाकी अगले टायर भाई थोड़े दिन, कितने दिन बाद आ जाएंगे? मान के चलो 2 महीना पर। 2 महीना, क्योंकि भाई खेती बाड़ी काम करके भाई जब पैसा गोल करो भाई ने बुझना अपनी मेहनत से करके। बाकी भाई ये सपोर्ट करो। चैनल का नाम बता दो। रोहित वगेलन ये तो तेरे को इंस्टा को दोनों ही 36-30 रोहित वगेलन 36-30। तो भाई सारे भाई फॉलो कर लो भाई का अकाउंट है और सपोर्ट करो भाई ये तो बात है। बाकी फिर मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। तो कल तक के लिए टाटा।